talking about the mega sporogenesis, Lasso lays the first mega. Right, the first mega means large. Mega means large, and sporogenesis means formation of spores. Formation of spores, that is the mega sporogenesis. Let's see the previous lectures of the Anatropous ovule. हम थोड़ा सा उसको रिवाइज कर लेते हैं Anatropous ovule को, क्योंकि उसमें जो न्यू सेल्स है उसी के अंदर MMC मेगा स्पोर मदर सेल यानी कि फीमेल गैमेट्स हमें देखना है. तो एक्चुअली वो कहाँ पे होता है, सिनर्जिड्स कहाँ पे है, एंटीपोडोसिस कहाँ पे, हम ये स्टेप वन बाय वन देखने वाले हैं. तो लेट्स Anatropous ovule. So is the Anatropous ovule, we can see that the embryo sac, this is the embryo sac which is surrounded by new cells. New cells is a nutritive in nature. New cells which is surrounded by two layered integuments which is protective covering in new cells. Then first one is the inner integument and second is outer integument. This one is embryo sac, this one is new cells. Then basically stalk like structure called funicle. Then place attachment with a funicle. Attachment to the funicle with a main body of ovules called hilum. The a narrow portion, a main body of ovules called micropyle. This one is the chalazolite. Then repeat. Then embryo sac, which is surrounded by new cells. In new cells is the protective in nature. Then new cells is surrounded by two-layer integument. Integument is the protective covering of integuments. Then this one is the outer integument. Second one is the inner integument. Then stalk-like basically structure called funicle. Then the placement of funicle with the main body of ovule, attachment to the main body of ovule called hilum. The narrow portion, a main body of called micropyle. तो अब हमें देखना है MMC यानी कि MMC मेगास्पोर मदर सेल. इसके पहले हम लोगों ने माइक्रोस्पोर मदर सेल देखा था. कौन से इसमें? माइक्रोस्पोरोजेनेसिस में माइक्रोस्पोर मदर सेल देखे थे. पोलन टेट्राहेड देखा था. मेगास्पोर माइक्रोस्पोर मदर कैसे फॉर्म हुए थे, पोलन ग्लैंड कैसे फॉर्म हो गया था, ये सब हम लोगों ने देखा था. सेम एज इट इज हम देखने वाले अभी फीमेल गैमेट्स, यानी कि गैमेट्स में मेगास्पोरोजेनेसिस में मेगास्पोर मदर सेल देखना है. तो यहाँ पे न्यू सेल्स का जो स्ट्रक्चर है उसमें यहाँ पे एमएमसी प्रेजेंट होता है. यहाँ पे क्या होता है? एमएमसी मेगास्पोर मदर सेल विच इज अंडरगोज मियोसिस विद अंडरगोज मियोसिस. यहाँ पे क्या होता है? मियोसिस का डिवीजन, मियोटिकली डिवीजन होता है. ये एमएमसी का मियोटिकली डिवीजन होता है. और डिवीजन कैसे होता है ये देखना है. तो सबसे पहले आप यहाँ पे नोट कीजिए, एमएमसी कहाँ पे? मेगास्पोर मदर सेल, ये न्यू सेल्स में. तो मैंने यहाँ पे होल स्ट्रक्चर न्यू सेल्स का निकाला है. यहाँ पे देखो, ये न्यू सेल्स का स्ट्रक्चर है. ये है न्यू सेल्स, ये है चलाजलेट, ये है माइक्रोपाइल.
mother cell. Megaspore mother cell which is undergoes meiotically division. Meiosis. Meiosis ना meiotically division होता है, not a mitotically. तो आप अगर female gametes अगर बार बार उसको पढ़ रहे हो, बार बार repeat कर रहे हो female gametes, तो आपको meiosis को सबसे पहले समझना है कि meiosis क्या चीज है, mitosis क्या है. तो meiosis में आप लोगों ने 11th में पढ़ चुके हो cell division. तो cell division में meiosis है, mitosis है. तो meiosis में prophase है, anaphase है, telophase है, metaphase है. तो early prophase है, prophase 1 है, prophase 2 है. ये सभी जो stages है ये आपको समझ में आना चाहिए. तो मैं शॉर्ट ही आपको meiosis एंड mitosis थोड़ा सा बता देती हूँ. तो meiosis एंड mitosis, meiosis में equational, meiosis में reductional division होता है. क्या होता है? meiosis में reductional division होता है. और mitosis में क्या होता है? equational division होता है. mitosis में क्या होता है? equational division होता है. यहाँ पर mitosis में priority का कोई change नहीं होता. mitosis में priority की change नहीं होती है. तो यहाँ पे equational division है, यहाँ पे reductional division. Let's the MMC. तो यहाँ पे ये है 2N है, यानी कि diploid है. 2N है यानी कि diploid cells है MMC, यानी कि megaspore mother cell. Diploid है तो इसका division होता है. इसका कैस क्या होगा? Division होता है MMC का. तो एक से दो cell बन, क्या होता है? दो सेल. कौन सा डिवीजन होता है? मियोटिकली डिवीजन होता है. एक से दो सेल बनते हैं. इस सेल को क्या कहते हैं? डायार्ड सेल. इस सेल को क्या कहेंगे? डायार्ड सेल. विच डायार्ड सेल, हाउ मेनी सेल्स इट विल फॉर्म? हाउ मेनी सेल्स इट विल फॉर्म? फोर. फोर सेल्स इट विल फॉर्म. इट विल फॉर्म फोर डिफरेंट सेल्स. यहाँ पे दो सेल्स फॉर्म हो चुके हैं. अभी यहाँ पे रिडक्शनल डिवीजन होगा. क्या होगा अभी? अभी यहाँ पे रिडक्शनल डिवीजन होगा. हाउ मेनी सेल्स इट विल फॉर्म? फोर डिफरेंट सेल्स इट विल फॉर्म. यहाँ पे फोर डिफरेंट सेल्स फॉर्म हो जाएंगे. दिस इज द मेगास्पोर टेट्राड. मेगास्पोर टेट्राड, इसको क्या कहेंगे? मेगास्पोर टेट्राड. Then megaspore cells take that there is a one embryo sac peritoneal generally. There is a one embryo sac per ovule generally. ये मैंने microscope में भी देखा था. जब हम female gametes check करते हैं, यहाँ पे anatropous का ovule देखा था मैंने. ये words use किया था कि there is a embryo sac per ovule generally. Why? Because of four tetraid cell it will form, but three cells are degenerate. Three phosphores are degenerate. ये जो three cells हैं ये क्या होते हैं? Degenerate हो जाएंगे. और only one spores are fertile. Only one spores are fertile. This one is condition is the monosporic development process. Monosporic development process. तो यहाँ पे four tetraid cell form हो चुके, लेकिन उसमें से three cells जो है, three spores क्या हो जाएंगे? Degenerate हो जाएंगे. Only one spores fertile, यानी कि अब fertilization करेगा. तो अब नेक्स्ट ये जो एम्ब्रियो सैक है, अब एम्ब्रियो सैक में यहाँ पे एंटीपोड सिनर्जिक सेल है, एंटीपोडल सेल्स है. ये एंटीपोडल सेल सिनर्जिक सेल कैसे आते हैं, कैसे उसका डिवाइडेशन होता है, वो अपनी जगह पे जाके कैसे बढ़ते हैं, ये टोटल हम हमें देखना है. ये तो वो डेवलपमेंट तो फीमेल गैमेटोफाइट में ये पूरी प्रोसेस है. तो आज मैंने सिर्फ मेगास्पोरोजेनेसिस आपको पढ़ाया. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे फोर सेल्स कैसे फॉर्म हो गए? 1, 2, 3 and 4. ये जो सेल्स है ये ऐसे वन बाय वन फॉर्म हो जाएंगे. उसमें से ये थ्री सेल्स जो है वो क्या हो जाएगी? डिजनरेट हो जाएगा. तो क्या बचेगा? ओनली
वन गैमेट्स यानी कि ओनली वन स्पोर्स वहां पे रहेगा। तो ओनली ये जो वन स्पोर्स है इसके बाद हमें ये माइटोसिस का डिवीजन होगा, मियोसिस का डिवीजन होगा, इसके डेवलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट में माइटोसिस का डिवीजन हो जाएगा, फिर एक से दो बन जाएगी, दो से चार बन जाएगी, उसके बाद इस न्यूक्लियस के सेल्स का डिवीजन होगा बाद में, यानी एंटीकोडस से सिनर्जिक सेल कैसे फॉर्म होंगे वो डेवलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट में हमें देखना है। तो आई होप कि यहां तक आपको समझ में आया होगा। तो ये जो नेक्स्ट क्लास में हम देखने वाले हैं डेवलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट, तो आज का क्लास अगर आपको समझ में आया होगा तो आप प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए, जो आपको करना है इसमें से आप कर सकते हो। एंड थैंक यू।